एक हरे भरे जंगल के पास एक प्यारी सी लड़की रहती थी। उसका नाम मीरा था। मीरा की दो छोटी छोटी चोटी थीं, जो उछलते समय पंखों जैसे हिलती थीं। मीरा को दौड़ना, कूदना और हंसना बहुत पसंद था। उसके साथ उसका छोटा दोस्त टिंकी रहता था। टिंकी एक नन्हा सा फुर्तीला जानवर था, जिसकी आंखें चमकती थी और कान बड़े बड़े थे। एक सुबह सूरज मुस्कुराता हुआ निकला। हवा हल्की हल्की गुनगुना रही थी। मीरा ने अपनी पीली जैकेट पहनी और बोली, टिंकी, आज हम जंगल में खेलने चलेंगे। टिंकी खुशी से उछला, याय, चलो चलो। जंगल में कदम रखते ही रंग बिरंगे फूल दिखे। नीले, गुलाबी और पीले फूल ऐसे चमक रहे थे जैसे मुस्कुरा रहे हों। तितलियां मीरा के चारों ओर नाचने लगीं। पेड़ों की डालियां हल्की हवा में झूम रही थीं। मीरा ने ताली बजाई। वाह, ये जंगल कितना सुंदर है। थोड़ी दूर आगे उन्हें खरगोश, गिलहरी और छोटा हिरन मिला। सबने मिलकर खेल खेलने का फैसला किया। खरगोश बोला, चलो दौड़ लगाते हैं। मीरा हंसी, ठीक है, लेकिन मजे के लिए। सब दौड़े, कोई तेज, कोई धीरे, और हंसी से जंगल गूंज उठा। खेलते खेलते अचानक एक धीमी आवाज आई, मदद, मदद। मीरा रुक गई। ये आवाज कहाँ से आ रही है? टिंकी ने कान खड़े किए और बोला, उधर। एक छोटी